उर्दू टीचर के सामीन अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम बात करेंगे तहलील नफसी के हवाले से तहलील नफसी को अठारह सौ नब्बे के अबाइल में आस्ट्रिया के मशहूर माहिर नफसियात सिगमिन फ्रायड ने मुतारफ कराया था ताहम उनसे पहले भी माहरीन ये असलाह इस्तेमाल कर चुके थे बुनियादी तौर पर तहलील नफसी का ताल्लुक इंसानी जहन और दिमाग से है और ये इंसानी जहन दिमाग लाशोर के मुताले और इलाज के तरीकों के लिए मुश्तमिल है तहलील नफसी अंग्रेजी लफ्ज़ साइको एनालिसिस का उर्दू तर्जुमा है तहलील बुनियादी तौर पर अरबी जबान के बब तफी का मजदर है जिसके लोवी मानी हल करना नफसी की तरफ इसकी इजाफत हो गई तो तहलील नफसी बन गई तहलील नफसी बुनियादी तौर पर माहर नफ्सियात का इंसानी जहन में खोज लगाना और अंदर झांक कर उसकी नफसियाती बीमारी की निशानदही करना है अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि अदब में तहलील नफसी से क्या मुराद है जब हम किसी अदीब के फन पारे को जांचने की कोशिश करें और उस फन पारे या तख्लीक को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए उस फनकार की ज़हनी कैफियत और उन हालात तक रसाई की कोशिश करें जो इस फन पारे की तख्लीक का मूजब बने तो ये तहलील नफसी है मिसाल के तौर पर सादत हसन मंटू ने जिन्स पर बहुत कुछ लिखा है अब हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन से हालात थे या महरूमिया थी जिनकी वजह से मिन्टू जिनसियात की तरफ माइल हुए हालांकि और भी गम है जमाने में इस मोहब्बत के सिवा के मसदाक दुनिया में और भी मसाइल हैं और भी मजालिम हैं गुर्बत भूख अफलास गुलामी समेत बहुत से गम है जिनका हजरत इंसान सामना करता है लेकिन मिंटू ने औरत और तवाइफ को मरकज निगाह बनाया कोई न कोई ऐसी जहनी कैफियत होगी या फिर बीमारी जिसकी वजह से वो सिर्फ इसी मसले की तरफ रागिब हुए इसी चीज का खोज लगाना तहलील नफसी है इसी तरह एक दूसरा अदीब होगा जिसका झुकाव मजदूरों के मसाइल की तरफ होगा जब उस मुसनफ की जिंदगी को छान लिया जाए तो उसके लाशूर में कोई न कोई ऐसी चीज फिट हो गई होगी जो उसे मजदूर के लिए काम करने पर उकसाता है इसी चीज का सुराग लगाना तहलील नफसी है